Hello, dear electrical students. Today we are going to learn about transformer protection. After discussing the differential protection scheme, we are going to discuss the various faults associated with transformers and its relevant schemes. So, as you know, the transformer is a vital link between the two circuits, and the transformer is the important one, and many locations there are small size of transformers are used, and some locations there are big size of transformers, and the various types of transformers are here. Simple introduction we can give that a transformer is a static device and transform the electrical energy without changing a frequency, and it is a link between two circuits, and it is used at a distribution level, transmission level, generation level. There are various types of transformers where the generator transformer, power transformer, distribution transformer, pole mounted lighting transformer, grounding transformer, regulating transformer, welding transformer, converter transformer and instrument transformer like CTPT. In this image you can see that various type of transformers are have photos. The small or tiny one, it is used in an electronic circuit where we have to convert from AC the 240 volts from smaller volts. So step down transformers are used. In generating, we generate the 11 kV, and after that we have to step up the voltages in 220, so power transformers are used. So there are various transformer sizes in KVA, MVA, it used in a various fields of electrical energy. Now, simple introduction that it is an expensive part of a network, and yes, today we will discuss only a power transformer protection. So we will focus the schemes related to power transformer. Why the power transformer? Because power transformer is an inexpensive part of a power network, and the impact of that outage due to the fault is more serious than transmission line outage. So when the faults associated with the power transformer is more, its clearance is more expensive, its outages is more severe than the other faults. So we will discuss that only. Now, transformer protection. The type of protection for the transformers varies depending on the application. So as you see that image, there are various applications, and for that applications we have smaller size and bigger size of transformer with various MVA capacity. Transformers are protected primarily against the faults and overloads. The type of protection used should minimize the time of disconnection for faults within the transformer and to reduce the risk of catastrophic failure. This catastrophic failure, it is a very serious outage and a very serious faults where many of equipments of electrical energy will fail, where the smaller faults of a transformer will damage more things, and we have to bear maximum financial problems. So the type of protection which is used for a transformer protection, the use is minimize the time of disconnection, because where the transformer faults are identified is taking more time. We will discuss later on.
But first of all, the question is, there is any option of a transformer? If we can't use the transformer, what we can assemble or what we can put between the two circuits for convert voltage and current in step up or step down? But the transformer have some major advantages, that it reduces the transformer losses. Mostly I2R losses is connected with the financial advantage. I2R losses is less, our copper uses are less. So, we transmit the voltage from lower level to higher level. So, current is reduced and I2R losses is reduced. Low level power must be step up and efficient electrical power transmission. This is the most advantageous point of transformer. Then, why a transformer protection? Transformer ko kyun protection dena padega? So, to protect the transformer from the severe damages, the time required to rectify the transformer in case of damage is more, and so it is very difficult. जो टाइम फॉल्ट के बाद जो रेक्टिफाई करेगा कि ये फॉल्ट है, टाइप ऑफ फॉल्ट और फॉल्ट है कि नहीं, वेदर इट इज हेल्दी कंडीशन, नॉर्मल कंडीशन और फॉल्टी कंडीशन, सो दैट टाइम दैट वी हैव टू जज देर इज अ फॉल्ट और नॉट इट इज मोर. सो अगर इतना टाइम उनको चाहिए तो इसलिए ज़्यादा प्रोटेक्शन उनको देना पड़ेगा, क्योंकि जल्दी से फॉल्ट रेक्टिफाई हो सके. ऑपरेशन ऑफ पावर नेटवर्क व्हेन द पावर ट्रांसफार्मर इज आउट ऑफ सर्विस इज ऑलवेज डिफिकल्ट. नाउ व्हाई प्रोटेक्शन ट्रांसफार्मर में सेकंड पॉइंट जो है, दैट इज पावर ट्रांसफार्मर फॉल्ट देयरफॉर ऑफन इज अ मोर सीवियर डिस्टर्बेंस फॉर द नेटवर्क. जो कि एक ट्रांसफार्मर फेल होने से भी ज़्यादातर डिस्टर्बेंस पूरे नेटवर्क में आ जाता है. केवल सिंगल एक ट्रांसफार्मर जो कि फॉल्टी है, उस हिसाब से उनको अगर ऑपरेशन में नहीं लेंगे, या फिर फॉल्टी ऑपरेशन में अगर होगा वो, तो नेटवर्क पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा. सो सीवियर डिस्टर्बेंस फॉर द नेटवर्क, देन एन ओवर हेड लाइन फॉल्ट विच इज़ यूजली कैन बी रिपेयर रादर क्विकली. ट्रांसमिशन लाइन के जो फॉल्ट्स हैं वो इतनी जल्दी आइडेंटिफाइड भी हो जाते हैं और उनको जल्दी से हम क्लियर भी कर सकते हैं. बट पावर ट्रांसफार्मर के जो फॉल्ट्स हैं वो आइडेंटिफाई होने के लिए देर लगती है, और जितना वो फॉल्टी कंडीशन रहती है, जितने टाइम, उतने टाइम पूरा नेटवर्क डिस्टर्ब रहता है. उस हिसाब से ट्रांसफार्मर को प्रोटेक्शन देना बहुत ज़रूरी है. इंडक्शन लॉ. सो फर्स्ट वी विल रिपीट द लॉ विच इज एसोसिएटेड विद द ट्रांसफॉर्मर, एंड देन वी कैन आइडेंटिफाई द फॉल्ट्स, इंटरनल फॉल्ट्स. एक्चुअली द ट्रांसफॉर्मर इज बेस्ड ऑन टू प्रिंसिपल्स. फर्स्ट वन इज द इलेक्ट्रिक करंट कैन प्रोड्यूस द मैग्नेटिक फील्ड, एंड सेकेंड वन इज द चेंजिंग द मैग्नेटिक फील्ड within the coil of wire induce a voltage across the ends of coil. In this figure there are two limbs and the winding with some number of turns, and the primary current entered and secondary current out. Primary voltage is Vp and secondary voltage is Vs. Okay, and magnetic flux will produce and it is circulate to limbs. So primary winding and secondary winding, and from the induction law, the voltage will reduce or increase from this law, step up or step down. Now the power transformer, the term power transformer is used
to refer those transformer used in a generator and the distribution circuit that are usually 500 kVA and above. Below kVA are used in some minor electrical circuit or in electronics circuit. Power systems typically consist a large number of generation locations, distribution points, interconnection within the system with nearby system such as neighboring utility. So if we imagine the power system single line diagram, there are many links where we use the transformer. First is the generation point where 11 kV is produced. After the 11 kV voltage, we have to step up and primary transmission network will start. So 11 kV to 220 kV, that is step up transformer. Then 220 kV to 440 or below. So the domestic customers, industrial customers, where they require some amount of power and some amount of voltage, we have to put the power transformers with different types of step up and step down level. The complexity of the system leads to a variety of transmission and distribution voltages. That is, we know that industrial customer needs other type of transformers and voltage levels. Power transformer must be used at each of these points where there is a transition between voltage levels. Term power transformer is used to refer the distribution circuit where 500 and above, and this is the image of power transformer. Look in the image, there is a top position is a bushing, where bushing is used for insulation. The tank, main tank, filled with the oil, and the internal part of a tank is a winding, which is our main core, with some tons of windings. Radiator and fan, which is used for cooling. Tap changing to step down or step up the voltage levels. And oil conservator, where the oil is filled up by the other machines. This explosion vent, explosion vent, which is used for the pressure released or gaseous air will release from the explosion vent. Breather, it is also used, we will discuss later on. Cooling tubes, Buchholz relay, and conservator. So this is a power transformer diagram, which is used in 11 kV to 220, 222 up or 222 down. This power transformer is used, and we will discuss this protection schemes. Now, to discuss the various protection schemes, we have to look for the faults which is relates to our power transformer. In primary side, there are a generation, and in secondary side, there is a load. The power transformer associated with insulation background, breakdown, overheating due to over excitation, oil contamination and leakage, cooling system failure, face-to-face and face-to-ground fault, turn-to-turn fault, and transformer overload. Insulation background breakdown, जो कि एक external fault है और internal fault भी कह सकते हैं, क्योंकि अगर कुछ भी heating related कुछ भी हुआ तो सीधा insulation पे वो effect करेगा. Lightning भी हो सकता है और internal problems भी हो सकते हैं, तो सीधा वो इंसुलेशन पे इम्पैक्ट करेगा.
ओवरहीटिंग ड्यू टू ओवर एक्साइटेशन, अगर फ्लक्स ओवर एक्साइट हो जाता है तो ओवरहीटिंग, और ओवरहीटिंग भी कहीं कभार वो टैंक में प्रॉब्लम्स कर जाते हैं। ऑयल कंटामेशन एंड लीकेज, ज़्यादातर ओवरलोड रहने से ट्रांसफॉर्मर का ऑयल डैमेज हो जाता है और कंटामिनेट हो जाता है, और उससे जो कोर है वो और कोर का जो वाइंडिंग्स है उसमें लीकेज शुरू हो जाता है। ऊपर जो कंजर्वेटर टैंक में जो ऑयल होता है वो भी एटमॉस्फेरिक इफेक्ट के हिसाब से डैमेज हो सकता है, और उसमें उसके जो स्क्रूज और बोल्ट्स होते हैं नट बोल्ट्स उसमें भी कंटामिनेशन के कारण लीकेज हो सकता है। कूलिंग सिस्टम फेलियर, जो कि रेडिएटर ट्यूब्स हैं और फैंस हैं उसमें प्रॉब्लम अगर आएगा तो कूलिंग सिस्टम अनबैलेंस हो जाएगा, और कूलिंग सिस्टम फेलियर होने से अंदर का जो पार्ट्स है वो ज़्यादा हीट करेगा। फेस टू फेस एंड फेस टू ग्राउंड फॉल्ट्स, जो कि इंटरनल फॉल्ट्स हैं, और फेस टू फेस और फेस टू ग्राउंड में कहीं से करंट जो कि अपना रेगुलर पाथ छोड़ के शॉर्ट सर्किट वाला पाथ यूज़ करेगा तो वो ओवरहीटिंग करेगा, और ओवरहीटिंग के कारण दूसरे प्रॉब्लम्स चालू हो जाएंगे। टर्न टू टर्न फॉल्ट्स एंड ट्रांसफॉर्मर ओवरलोड, जो कि ट्रांसफॉर्मर ओवरलोड के कारण माइनर हीटिंग जो कि बहुत टाइम से अगर चल रही है तो वो मेजर होते अंदर के पार्ट्स को प्रॉब्लम्स करेंगे। व्हाट कॉजेस ट्रांसफॉर्मर फेलियर, सो देर आर सम परसेंटेज रिलेट्स टू द फॉल्ट्स वेयर मोर देन द फॉल्ट्स विच इज अ वाइंडिंग फेलियर द पार्ट इज 51%। सो फ्रॉम 100% there is a winding failure problem is a major that is covered 51%। 51% जो कि आधे फेलियर से ज़्यादा प्रॉब्लम कौन सी हो सकती है, इट इज़ मोस्ट कॉमन दैट इज वाइंडिंग फेल। टेप चेंजर फेलियर्स दैट इज 19%। बुशिंग फेलियर्स इज 9%। बुशिंग ज़्यादातर फेल नहीं होती, काफ़ी लंबे टाइम बुशिंग चलती है, पर कहीं कभार कोई मेजर शॉर्ट सर्किट या फिर लाइटनिंग की वजह से बुशिंग फेलियर हो सकती है। एटमॉस्फेरिक इफेक्ट, क्योंकि बुशिंग बाहर की साइड होते हैं तो कोई नेचुरल डिजास्टर की वजह से भी बुशिंग फेलियर हो सकती है। टर्मिनल बोल्ड फेलियर्स दैट इज 6%। कोर फेलियर्स दैट इज 2%, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर प्रॉब्लम्स कोर फेलियर, एंड मिसलेनियस इज 13%। नाउ there are discrimination between faults were associated with the windings and bushings. Insulation deterioration comes from moisture, vibration, overheating and voltage surge. So it is associated with the winding where some atmospheric effects are heavy and moisture comes in it with winding. देन वाइब्रेशन, जो कि अगर आजू बाजू में कोई सिविल वर्क चल रहा है या फिर नेचुरल डिजास्टर जो कि अर्थक्वेक या नॉर्मल जो ट्रांसफॉर्मर का ऑपरेशन है उसमें भी वाइब्रेशन आ रहा है तो वो वाइंडिंग को सीधा इफेक्ट करता है। फिर अगर ट्रांसफॉर्मर ओवरहीट होता है तो वो सीधा ऑयल टेम्परेचर को इम्पैक्ट करता है, और ऑयल टेम्परेचर जो कि सीधा कनेक्टेड है वाइंडिंग से। देन वोल्टेज सर्ज, सो दिस फोर रीजंस आर टू बी अ वाइंडिंग फेलियर दैट इज 51%। और मोस्टली जो 51% के जो रीजंस हैं वो ये हैं, मॉइस्चर, वाइब्रेशन, ओवरहीटिंग और वोल्टेज सर्ज। देन बुशिंग फेलियर, बुशिंग जो कि बाहर की साइड है उनमें जनरल एजिंग, जो बहुत काफ़ी लंबे टाइम बुशिंग तो चलते हैं पर
जो एक एजिंग होती है वो जनरली सबको लगती है, तो बुशिंग उसमें से एक है। देन कंटामिनेशन, कंटामिनेशन में अगर डस्ट के हिसाब से या फिर कोई ऑयल या फिर कोई ऐसे केमिकल की वजह से उनकी जो ऊपर की सरफेस है वो कंटामिनेट हो जाती है और धीमे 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 वो बुशिंग को फेल्योर करती है, उसमें पंक्चर करती है। क्रैकिंग, जो कि फिजिकल क्रैक है, वो भी बुशिंग को अगर कहीं क्लीन करने जाते हैं या फिर उनको क्लीन करने में कोई इक्विपमेंट या फिर उसको लग जाता है तो फिर वो माइनर क्रैक फिर मेजर बन सकती है। और इंटरनल मॉइस्चर, जो कि एक इफेक्ट है, एटमॉस्फेरिक इफेक्ट, जो कि मॉइस्चर तो सबको प्रॉब्लमेटिक करते ही हैं। तो वाइंडिंग और बुशिंग के फेल्योर के ये रीजंस हैं। उसके बाद कोर प्रॉब्लम, जो कि अंदर है, बहुत अंदर कोर, तो कोर के इंसुलेशन फेल्योर हो सकते हैं बिकॉज ऑफ ओवर हीटिंग। देन शॉर्टेड लेमिनेशन, लेमिनेशन अगर शॉर्ट हो जाए तो सीधा वो कोर को प्रॉब्लम करेंगे, या फिर कोर ओवर हीटिंग, जो ऑयल ओवरहीट हो रहा है, या फिर कोर जो कि अंदर वाइंडिंग जो भी कनेक्टेड हैं वो ओवरहीटिंग होते हैं तो हॉटस्पॉट बन जाते हैं, और हॉटस्पॉट की वजह से पूरा थर्मल ब्रेकडाउन हो सकता है। देन मिसलेनियस में अगर ज़्यादातर देखें तो सीटी प्रॉब्लम, करंट ट्रांसफार्मर के प्रॉब्लम्स हैं, ऑयल लीकेज हैं, जो भी अगर मेंटेनेंस पार्ट है उनको अगर मेंटेन नहीं किया जा सकता रेगुलरली या मंथली या पीरियोडिकली तो ऑयल लीकेज के प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। ऑयल कंटामिनेशन, जो कि एक एटमॉस्फेरिक इफेक्ट है, ज़्यादातर ह्यूमिडिटी या ह्यूमिड जो भी एटमॉस्फेयर है उसमें ऑयल कंटामिनेशन का पार्ट ज़्यादा रहता है, बार बार ऑयल बदलना पड़ता है या उनकी ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ चेक करनी पड़ती है वो सब। देन आउटर जो भी सरफेस है मेटल पार्टिकल, उनको भी एक एजिंग लगता है और कंटामिनेट हो जाती है सरफेस, तो उसको बदलना पड़ेगा। और एक जो है वो मोस्टली रीज़न है मॉइस्चर। नाउ वी कैन डिस्क्रिमिनेट द एक्सटर्नल फॉल्ट एंड इंटरनल फॉल्ट्स। सो ट्रांसफॉर्मर इज कनेक्टेड विद द लोड मोस्टली, सो ओवरलोड इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट रीज़न फॉर द एक्सटर्नल फॉल्ट। Then over voltage, then overheating and external system short circuit. तो fourth जो reason है external system short circuit, जिसमें transformer का कोई role है नहीं but external circuit से जो fault carry forward हुआ है वो सीधा transformer को effect करेगा, तो that is also external fault. Then if we discussed about internal faults, it is taken very much time to identify. So winding failure and जो winding failure होते हैं वो धीरे धीरे winding को fail करते हैं, कई कबार mostly severe short circuit में winding जो fail होता है वो identify जल्दी हो जाता है, but अगर वो hotspot के हिसाब से अगर winding fail हो जाता है तो वो धीरे धीरे उसको वो आइडेंटिफाई हो सकता है। देन इंटरटर्न फॉल्ट्स, वाइंडिंग में जो टर्न्स होते हैं इंटरटर्न फॉल्ट्स, उसके ऊपर का जो माइनर इंसुलेशन रहता है वो अगर डैमेज होता हो जाता है और टर्न जो है एक दूसरे के साथ शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं तो इंटरटर्न फॉल्ट्स कहलाता है उसको। देन कोर इंसुलेशन फेल्योर, इंसुलेशन जो कि फेल हो सकता है उसके हिसाब से। एंड ओवरफ्लक्सिंग में जो लिम्ब है या फिर मैग्नेटिक सर्किट जो है, इट विल गो थ्रू द सेचुरेशन पॉइंट एंड कोर पूरा सेचुरेट हो जाती है, उसको बोलते हैं ओवरफ्लक्सिंग। सो अगर ओवरफ्लक्सिंग होती है तो ट्रांसफॉर्मर जो कि है ट्रांसफॉर्म नहीं कर पाएगा करंट को प्राइमरी टू सेकेंडरी। सो ओवरफ्लक्सिंग में ट्रांसफॉर्मर पूरा सेचुरेट हो जाता है, सिटी सेचुरेशन, इट इज़ अ वन ऑफ द रीज़न ऑफ ओवरफ्लक्सिंग। देन ट्रांसफॉर्मर प्रोटेक्शन स्कीम्स, सो दीज आर द
faults that what we have discussed, and for that we have the solutions, like in a mechanical side or electrical side. So in mechanical side, we will physically see that what happened and what are the protection devices. So first is a Buchholz relay. Its another name is a gas operated relay. Then sudden pressure, then pressure relief valve and a temperature protection. These all are mechanical protection schemes. And the electrical protection schemes are biased differential relay, number 87. Overfluxing, which is protection 24 number, overvoltage 59 number, undervoltage 27 number, neutral unbalance 64 number, restricted earth fault protection 64 REF, backup overcurrent and earth fault, that is 50, 51 and 67 number. So these are the electrical side of protection. So we will put the relevant relay scheme for the protection of these problems. Now we will see the mechanical side, that is Buchholz relay first. So what is a Buchholz relay? As you see in the figure, the Buchholz relay is situated between the conservator tank and transformer tank. The Buchholz relay protects the transformer from internal faults. The another name is incipient fault. Incipient or internal faults जो कि धीरे धीरे आइडेंटिफाई हो सकते हैं, इतना जल्दी टाइम में वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकते. इंटरनल फॉल्ट्स जो कि धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, तो उनको Buchholz रिले ही आइडेंटिफाई कर सकता है. इट इज़ गैस एक्चुएटेड रिले. इमेज में दिखाया गया है Buchholz रिले इन अ ट्रांसफॉर्मर. See this Buchholz relay protection. Buchholz relay situated between conservator tank and transformer tank, and this is a Buchholz relay. If we discuss the internal parts of a Buchholz relay, it is used from the rating higher than 500 kVA, and it is not in the use of small transformer because economic consideration. When the fault occurs inside the transformer, the temperature of the oil increases, the oil level oil evaporates in the from the gas. The generation of gas depends on the magnitude of fault occurs inside the transformer. The internal failure occurs in the transformer either because of the insulation breakdown between the winding or the winding have the weak initial contact. So this Buchholz relay operated when the oil evaporates and become इन गैसियस. सो जो ऑयल है वो इस ट्रांसफॉर्मर टैंक में जो भी इंटरनल फॉल्ट है, वाइंडिंग फॉल्ट है या इंटरनल फॉल्ट है, जो भी है, तो उनका टेम्परेचर इंक्रीज होता है. टेम्परेचर इंक्रीज जो कि डिपेंड है सीवियरिटी ऑफ फॉल्ट्स पे. अगर कुछ मेजर फॉल्ट्स हैं अंदर, तो टेम्परेचर का इंक्रीज होना बहुत ही कम टाइम लेगा, और मिनिमम टाइम में वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ऑक्यूपाई करके ऊपर की तरफ फ्लो करेगा. और यहाँ पे जो है वो पूरा उसका इंटरनल सर्किट है. लेट मी डिस्कस. दिस इज अ ट्रांसफॉर्मर मेन टैंक. दिस इज अ इंटरनल कंस्ट्रक्शन ऑफ Buchholz रिले, एंड this in outlet is a conservator tank, to the conservator tank.
तो जो भी ट्रांसफार्मर का मेन टैंक है उसमें जो ऑयल है वो ऊपर चढ़ेगा और ये इनलेट में से इन होगा, यहाँ पे वो प्रेशर करेगा। ये जो है हिंज पॉइंट, उस पे मर्क्यूरी स्विचेस हैं, टू मर्क्यूरी स्विचेस आर देयर एंड इट इज़ कनेक्टेड विद द ट्रिपिंग सर्किट। सो ये प्रेशर जो ये स्विच पे करेगा उसके हिसाब से मर्क्यूरी जो है वो कंडक्टिंग मटेरियल बन के पूरा उसको ट्रिप करेगी। तो ये यहाँ पे जो प्रेशर आएगा वो मर्क्यूरी स्विच को सीधा कर देगा और मर्क्यूरी दोनों पॉइंट को शॉर्ट कर देगी और ट्रिपिंग कमांड चला जाएगा यहाँ से। अगर बहुत कम जो कि प्रेशर है तो वो नीचे का और ऊपर का उस हिसाब से उनको प्रेशर करेगा और अलार्म, अगर कम प्रेशर है तो ऊपर की स्विच जो कि कनेक्टेड है मर्क्यूरी से तो मर्क्यूरी शॉर्ट सर्किट कर देगी और उनको अलार्म का सिग्नल चला जाएगा। सो ये पूरा इंटरनल कनेक्शन है। द रिले हैज़ टू एलिमेंट्स, फर्स्ट स्टेज एंड सेकंड स्टेज। द फर्स्ट स्टेज इज फॉर अलार्म एंड फॉर लो प्रेशर एंड सेकंड स्टेज इज फॉर हाई प्रेशर फॉर ट्रिपिंग कमांड। द फर्स्ट स्टेज वर्क इज एक्यूमुलेशन ऑफ सफिशियंट गैस इन द रिले चैम्बर एंड द सेकंड स्टेज ऑन द हाई वेलोसिटी ऑफ ऑयल कॉज्ड ड्यू टू इवोल्यूशन ऑफ गैसेज एज अ रिजल्ट हाई एनर्जी फॉल्स। सो अगर सीवियरिटी ज़्यादा है तो वो सेकंड स्टेज पे प्रेशर करेगा और अगर सीवियरिटी कम है और प्रेशर कम है तो फर्स्ट स्टेज पे वर्क करेगा। द सेटिंग ऑफ फर्स्ट स्टेज इज डन एट कलेक्टेड गैस वॉल्यूम 300 to 500 ml। द सेटिंग ऑफ सेकंड स्टेज इज डन ऑयल फ्लो वेलोसिटी ऑफ 100 cm/s। तो फर्स्ट स्टेज पे जो भी फॉल्ट है लो प्रेशर वाला इंटरनल फॉल्ट है तो फर्स्ट स्टेज का जो भी गैसियस फ्यूल है वो उसके हिसाब से ऊपर प्रेशर करेगा। ऊपर का जो मर्क्यूरी स्विच है वो फर्स्ट स्टेज में तो वो 300 to 500 ml गैस को एक्यूमुलेट करके प्रेशर डेवलप करता है और वो मर्क्यूरी स्विच को शॉर्ट सर्किट करता है और अलार्म का सिग्नल भेजता है। द सेकंड स्टेज वेयर ऑयल फ्लो वेलोसिटी इंक्रीज इन 100 cm/s विच इज़ कनेक्टेड विद द सेकंड स्टेज एंड जो भी सेकंड स्टेज को प्रेशर करेगा और उसकी मर्क्यूरी स्विच को ऑपरेट करेगा। नाउ बुकोल्स रिले प्रोटेक्शन, दिस इज अनदर डायग्राम एंड यू कैन सी द क्लोजली द मर्क्यूरी स्विच एंड द रेटिंग्स ऑफ बुकोल्स रिले। दिस इज अ टू इनलेट्स, इनलेट एंड आउटलेट वाल्व। ओके, देन सेकंड मैकेनिकल प्रोटेक्शन इज सडन प्रेशर रिले प्रोटेक्शन। सडन प्रेशर रिले प्रोटेक्शन जो कि एक द रिले इज डिजाइन टू डिटेक्ट द सडन प्रेशर इंक्रीज कॉस्ड बाई आर्किंग और इंटरनल फॉल्ट्स। कहीं कभार इंटरनल फॉल्ट्स की वजह से सडन एक प्रेशर डेवलप होता है अंदर जिसको रिलीज करना बहुत ज़रूरी है। तो एक प्रेशर कुकर में जैसे स्टीम रिलीज होती है उस हिसाब से ये एक सडन प्रेशर रिले प्रोटेक्शन है जो कि अगर आर्किंग और इंटरनल फॉल्ट्स की वजह से जो भी प्रेशर डेवलप हुआ है उसको रिलीज करने के लिए ये एक वाल्व की तरह वर्क करता है, सडन प्रेशर रिले प्रोटेक्शन। वेयर दिस प्रोटेक्शन परफॉर्म्स बेटर एंड फास्टर देन बुकोल्स रिले एट सेकंड स्टेज प्रोटेक्शन। द रिले डिटेक्ट्स द सडन राइज इन अ प्रेशर, द अलार्म इज सेट 0.32 kg/sq cm एंड ट्रिप एट 0.6 kg/sq cm/s। सो इट इज़ वेरी इफेक्टिव फ्रॉम द बुकोल्स रिले। दिस इज इंटरनल
connections where this is a two transformer, and these are its control bellows and electrical switches. It is mounted here. This is mounted between the transformer and the conservator tank. Okay, and the pressure relief protection, this is used to evacuate any overpressure inside the transformer to avoid explosion of transformer tank. अगर ये एक्टिवेट नहीं होता है तो पूरा ट्रांसफॉर्मर एक्सप्लोजन हो सकता है विथ द आर्क. द प्रेशर रिलीफ डिवाइस लिमिट्स द टैंक ओवर प्रेशर एंड रिड्यूस द रिस्क ऑफ टैंक रैप्चर एंड अनकंट्रोल्ड ऑयल स्पिल विच माइट ऑल्सो कॉज अ फायर. प्रेशर रिलीफ प्रोटेक्शन, दिस इज अ अलार्म स्विच, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन, this is a pin indicator, its cover, optimal semaphore. It is relevant to fire protection. It can occur because the deterioration of insulation in the transformer. Agar fire ho sakta hai to uska ek hi reason hai, insulation failure. Insulation failure honne ke karan short circuit hota hai aur it will generate a arc and fire. This produce arcing which in turns overheats the insulation oil and causes the tanks to rupture. Further arcing then will be a start a fire. The fires are also initiated by lightning and occasionally by dirty insulator on the outside of tanks. This image is show the fire protection, the outer cages where lightning over voltages surges originate from the atmospheric discharge and they can reach their peak within a few microseconds and subsequently decay very rapidly. The charge from surge produce both short duration high current impulse and long duration continuing current impulse which affects the transformer insulation system. So lightning protection have a very limited time period because lightning over voltage jo ki ek fault hai wo microsecond mein pura peak ko पीक को एक्वायर करके माइक्रोसेकंड्स में पूरा डीके हो जाता है और उसके हिसाब से अंदर का इंटरनल प्रॉब्लम्स जो है वो पूरा अनबैलेंस हो करके एक सर्ज जो कि प्रोड्यूस करता है और वो आगे जाके पूरी नेक्स्ट सिस्टम को अनबैलेंस कर देता है. द चार्ज फ्रॉम सर्ज प्रोड्यूस बोथ शॉर्ट ड्यूरेशन, जो कि हाई करंट इम्पल्स आगे जा करके पूरा एक बड़ा लेवल का करंट को इम्पल्स करता है और ट्रांसफॉर्मर को पूरा अनबैलेंस कर देता है. सो लाइटनिंग प्रोटेक्शन वेयर द वी कैन यूज अर्थ वायर एंड ऑल द अदर प्रॉब्लम्स. सी दिस. Silica gel breather. Silica gel breather is used on the conservator of oil field transformer. The purpose of the silica gel breathers is to absorb the moisture in the air sucked by the transformer during the breathing process. जो transformer जो कि पूरा transformer tank oil के साथ भरा हुआ होता है और conservator tank में भी oil होता है और जो वो वर्क करता है उसके हिसाब से उसमें हीट प्रोड्यूस होती है. वो हीट जो कि बाहर से पूरा बाहर अगर जो मॉइस्चर कंटेंट है तो उसके हिसाब से वेदर
के प्रॉब्लम्स के हिसाब से वो मॉइस्चर एब्सॉर्ब करती है, पर ये सिलिका जेल ब्रीदर जो है वो पूरा एक मॉइस्चर कंटेंट को आइडेंटिफाई करता है कि कितना मॉइस्चर कंटेंट ट्रांसफॉर्मर ने एक्यूमुलेट कर रखा है। तो सिलिका जेल एक आइडेंटिफाई करता है मॉइस्चर कंटेंट को, जो कि एक कंजर्वेटर टैंक के साथ कनेक्टेड है ब्रीदर सिलिका जेल। यहाँ से जो पूरा कंजर्वेटर टैंक थ्रू बुकोल्स रिले एंड मेन ऑयल टैंक का कनेक्शन है, उसका मॉइस्चर ब्रीदर आइडेंटिफाई कर सकता है। मतलब अगर सिलिका जेल के क्रिस्टल्स जो हैं उसके कलर को अगर हम मतलब बदल जाए तो वो आइडेंटिफाई हो सकता है कि ज़्यादातर मॉइस्चर ट्रांसफॉर्मर ने कंज्यूम कर रखा है, तो वी हैव टू मेंटेन इट एंड उसको अगर मेंटेनेंस में लेना है। ड्यूरिंग ब्रीदर प्रोसेस द इनकमिंग एयर मे कंसिस्ट ऑफ मॉइस्चर एंड डर्ट विच शुड बी रिमूव्ड इन ऑर्डर टू प्रिवेंट एनी डैमेज। हेंस द एयर इज मेड टू पास थ्रू द सिलिका जेल ब्रीदर विच विल एब्सॉर्ब द मॉइस्चर इन द एयर एंड एंश्योर्स दैट ओनली ड्राई एयर एंटर्स इन टू द ट्रांसफॉर्मर। सिलिका जेल इन ब्रीदर विल बी ब्लू व्हेन इंस्टॉल्ड। उसका कलर ब्लू होता है जब हम इंस्टॉल करते हैं, बट इट टर्न्स इन टू पिंक कलर व्हेन द एब्सॉर्ब मॉइस्चर विच इंडिकेट्स द क्रिस्टल्स शुड बी रिप्लेस्ड। दिस ब्रीदर ऑल्सो हैव एन ऑयल कप फिटेड विथ सो दैट द डस्ट पार्टिकल्स गेट सेटल्ड इन टू द कप। डस्ट पार्टिकल अंदर ना जा सके, वहाँ पे ही एक सेटअप हो जाए, उसके हिसाब से उनके साथ भी कप कनेक्टेड हैं। सो सिलिका जेल ब्रीदर, यू कैन सी इन दिस इमेज देर आर कनेक्टिंग फ्लेंज, टॉप लीड, ट्रांसपरेंट सिलेंडर, दिस आर द सिलिका जेल्स, बॉटम लीड, एयर इनलेट, ऑयल कप। सो अगर हम जब इंस्टॉल करते हैं तो उसका पूरा कलर होता है ब्लू, बट आफ्टर ऑपरेशन इफ सफिशियंट सिलिका जेल एब्सॉर्ब्स द मॉइस्चर इट विल कन्वर्टेड इनटू पिंक कलर। सो ये जो बाजू के इमेज में पिंक कलर का सिलिका जेल दिया गया है वो एक आइडेंटिफाई करता है कि जो भी मॉइस्चर कंटेंट है वो पूरा ट्रांसफॉर्मर में एक्यूमुलेट हो चुका है, अब ट्रांसफार्मर को मेंटेनेंस में लेने की ज़रूरत है और सिलिका जेल को भी बदलने की ज़रूरी है। ऑयल लेवल गेज, ट्रांसफार्मर विथ ऑयल कंजर्वेटर ऑफन हैव अ ऑयल लेवल मॉनिटर। यूजुअली द मॉनिटर हैज टू कॉन्टैक्ट फॉर अलार्म। वन कॉन्टैक्ट इज फॉर मैक्सिमम ऑयल लेवल अलार्म एंड द अदर कॉन्टैक्ट इज फॉर मिनिमम ऑयल लेवल अलार्म। ये अलार्म का यूटिलाइजेशन यही है कि ऑयल जो कि अंदर एक ऑपरेशन के हिसाब से कंज्यूम हो रहा है या हो चुका है वो अभी कितना है, ज़्यादा ऑयल डालना पड़ेगा या फिर कितने दिनों में डालना पड़ेगा, क्योंकि जिस हिसाब से जिस रेट से ऑयल कंज्यूम होता है उस हिसाब से ऑयल लेवल गेज उनको शो करता है। तो व्हेन ऑयल लेवल इज लो फ्रॉम फिक्स्ड मिनिमम ऑयल लेवल देन मिनिमम ऑयल लेवल अलार्म इज रिंगिंग। अगर ज़्यादा ऑयल कंज्यूम हो चुका है तो लो लेवल अलार्म विल रिंगिंग, एंड व्हेन ऑयल लेवल इज हाई फ्रॉम फिक्स्ड मैक्सिमम ऑयल लेवल देन मैक्सिमम ऑयल लेवल अलार्म इज रिंगिंग। ऑयल लेवल गेज इज कनेक्टेड विद द कंजर्वेटर टैंक। Then oil level gauge and its importance. Propyl oil level vital for transformer safety. Indicates monitor oil level in conservator tank. Magnetically coupled to float arm in oil. It enables the detection of oil leakages, preparation of replenishment of oil, protection of transformer against low level
and the low-level switch will advantages where float actuated operates if oil falls below predetermined level. So these are the importance of oil level gauge. The substation operator should look frequently the oil level. Okay. Thank you for the transformer protection schemes. Today we have discussed only mechanical part, and now later in next lecture we will discuss about electrical parts. Thank you.